तो भाई देखो आरपीएम कितने ज़्यादा आरपीएम हो रहे हैं अभी। देखो अब धीरे धीरे अपने आप कम हो जाएंगे। रेस तो ना दे रखी है भाई, मैं बिल्कुल। सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ सारे भाई अच्छे होंगे। तो भाई अपनी गाड़ी खड़ी पीछे बलेनो, साफ मैंने कर दिया, साफ़ कर दिया, धूल माटी पड़ी थी। तो भाई आजकल जैसे सर्दियों का टाइम चल रहा, दिसंबर चल रहा है ना, तो आजकल ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम चल रही है गाड़ियों में। सभी भाई अपनी गाड़ियों को कोल्ड स्टार्ट करते हैं सुबह सुबह 1-2 मिनट के लिए। तो कुछ मेरे भाई ऐसे हैं जिनकी गाड़ियों में ना आरपीएम मीटर नहीं आता भाई। जो बेस मॉडल है, अपनी भी बेस मॉडल है, सिग्मा है, बलेनो सिग्मा, तो इसमें भी आरपीएम मीटर नहीं आता। तो कुछ भाइयों को मेरे को ये पता नहीं चल पाता कि भाई आरपीएम किस टाइम डाउन हो रहा, मतलब किस टाइम जाता है। सुबह स्टार्ट तो कर देते, फिर पता नहीं चल पाती गाड़ी कोल्ड स्टार्ट हो चुकी है नहीं हो चुकी है। तो उसी बारे में आज अपना वीडियो रहने वाला है। तो अभी गाड़ी 2-3 दिन से हमारी खड़ी हुई है, मतलब कल से खड़ी हुई है, रात खड़ी रही, कल पूरा दिन खड़ी रही। तो अभी मैं इसको लेके चलता हूँ, इसमें थोड़ा बहुत काम भी कराना है आज, तो वीडियो में बने रहना। मैं ये बताऊँगा कि भाई कैसे आरपीएम जब लो हो जाते, किस टाइम लो हो जाते, वो भी मैं सारे आपको वीडियो में दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो में बने रहना। चलो फिर अपने वीडियो को करते शुरू। चैनल पर लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। अभी करता हूँ मैं स्टार्ट और फिर मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाऊँ। चलो भाई ये वाइपर मैं बंद कर लेता हूँ, अभी गाड़ी स्टार्ट करेंगे और आपको दिखाता हूँ मैं कोल्ड स्टार्ट करते कैसे है। भाई अभी स्टार्ट करेंगे और उसके बाद मैं बताऊँगा जब आरपीएम बिल्कुल स्लो हो जाएंगे, चलने लायक, अपना इंडिकेटर भी आता है गाड़ी में, वो भी मैं दिखा दूँगा। तो अभी स्टार्ट करते, गाड़ी के अंदर बैठता हूँ, ठीक है भाई, और बोनेट खोल के आपको इसकी साउंड सुनाऊंगा। और इसके आरपीएम भी लगभग 1000 के 1100 के समथिंग रहते हैं भाई जब गाड़ी को कोल्ड स्टार्ट करते हैं सुबह। तो चलो बिना देरी करते हुए इसे स्टार्ट करते, खोल देते। चलो फिर ये दी चाबी, अंदर बैठते। तो लो भाई बोनेट खोल रहा है आकाश, अभी ये छोटा भाई बैठा दिया, खींच रहा हूँ उसे टाइट करके। तो अभी स्टार्ट करते, बोनेट खोल दिया हमने और इसकी मैं आपको आवाज़ सुनाऊंगा भाई शुरू में गाड़ी स्टार्ट होती है। चलिए स्टार्ट करिए। वो लगा देना भाई, लगा दे उसको। तो ये पहले इग्निशन ऑन कर ले। तो भाई जैसे गाड़ी इग्निशन ऑन करेंगे ना, तो मैं एक तुम्हें वो भी दिखाता हूँ, सिंबल देती है पहले गाड़ी। देखो अभी कोई सिंबल नहीं है, चलो ऑन कर। तो भाई उधर रेड सा आ रहा ना चाबी, देखो अभी वो लिली सी हो गई है। तो इतना नहीं चलना, इतना नहीं चलना होता हमें, इतने गाड़ी का बिल्कुल ये वाला सिग्नल जो है, ये वाला, ये बिल्कुल हट नहीं जाता है। देखो अभी हट जाएगा थोड़ी देर में। अभी गाड़ी को स्टार्ट करते हैं और फिर मैं आपको इसकी साउंड। चल भाई इसमें सेल्फ मार, हट नहीं, सेल्फ मार बाद में हटेगा जब गर्म हो जाएगी। तो भाई देखो आरपीएम कितने ज़्यादा आरपीएम हो रहे हैं अभी। देखो अब धीरे धीरे अपने आप कम हो जाएंगे। रेस तो ना दे रखी है भाई, मैं बिल्कुल दिखा देता हूँ। पैर देखो बिल्कुल अलग है। अभी आरपीएम देखो कितने हाई हो रहे हैं। अभी धीरे धीरे जैसे स्टार्ट हो गया ना, धीरे धीरे नॉर्मल होते चले जाएंगे। भाई यही है अपनी गाड़ी का अंदाज़ा करने का, जिसमें आरपीएम मीटर नहीं आता है। क्यों आकाश भाई? हाँ भाई, शुरू में जो यही करना होता है, स्टार्ट करके छोड़ दो, फिर उसके नॉर्मल अब धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं। देखो अभी साउंड आ रही होगी आपको, देखो 1 से 2 मिनट में चली जाए साउंड, है नहीं? खुद ही नॉर्मल हो जाता है। 1 से 2 मिनट लगता है, नॉर्मल हो जाती है। वैसे भी धूप निकल रही है, बहुत जल्दी हो जाएगी। फिर भी जैसे आप गाड़ी लेके चले ना सुबह सुबह, हाँ। गाड़ी छोड़नी चाहिए 2 मिनट पूरी को। गाड़ी में जो ऑयल घूमता है, ठीक है, शुरू में नीचे जमा पड़ा रहा है ना, जब हाँ। खड़ी रहे गाड़ी, गर्म होगी तो सारी गाड़ी में हटी एक बार। देखो देखो डाउन होने लगे आरपीएम। देखो देखो अब आवाज़ सुनो, देखो बिल्कुल लो हो जाएगा, बिल्कुल साउंड भी आनी बंद हो जाएगी। देखो देखो पहले की आवाज़ सुन लेना और अभी सुन लेना। तो भाई और मैं थोड़ी देर में इसके अंदर बैठ के डैशबोर्ड वाली वो जो सिंबल था वहाँ की सी जो आ रही वो भी दिखाऊंगा मैं आपको, कैसे गायब हो जाती है। चलो भाई बोनेट लगा दिया आकाश, अंदर बैठ के दिखाऊंगा भाई मैं। अभी बोनेट लगा देते फिर चलते। चलो भाई गेट खोल दी। तो भाई 1 से 2 मिनट अभी हो चुके हैं, अभी भी सिंबल गया नहीं है। अब थोड़ी देर में जैसे लेके चलूँगा ना मैं, वो वाला सिंबल इसका अपना आप ही हट जाएगा।
ठीक है। तो अभी मैं थोड़ी सी पीछे कर दूँगा। पहले शुरू में जैसे गाड़ी को लेके चलो तो भाई, तो उससे पहले ना सबसे पहले आगे को चलाना चाहिए हमें थोड़ा सा। तो अभी मैं इसको हल्की सी आगे कर दूँगा, आगे जी ज़्यादा तो है नहीं, हल्की सी आगे कर दिए। अब मैं इसको पीछे बैक कर दूँगा, साइड देख लेते हैं। अब ये सिंबल ना आपको हरा सा नीला सा दिख रहा, अपने आप हट जाएगा। सिंबल गया नहीं है। तो लो भाई देख सकते हो अभी थोड़ी देर गाड़ी स्टार्ट हुए और सिंबल चला गया भाई। तो अभी मैं इसे निकाल लेता हूँ। अपनी गाड़ी उठ गई अभी। तो भाई गाड़ी लेके आ चुके हैं। आज मैं थोड़ा काम भी करा के लाना है। और भाई देख सकते हो मीटर में कोई भी साइन बोर्ड नहीं आ रहा है, बस ये सीट बेल्ट का आ रहा। हमने अभी लगाई नहीं है, हालांकि लगा लेनी चाहिए भाई सीट बेल्ट। तो सारे भाई वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आज की यही इन्फॉर्मेशन देनी थी आपको। तो जो भी भाई जिसकी भाई की गाड़ी में आरपीएम मीटर नहीं है वो इस तरीके से अंदाज़ा लगा के अपना काम चला सकता है भाई, ठीक है ना। ये कोई बड़ी बात नहीं है भाई, हर कोई भी टॉप मॉडल ले ले, बेस मॉडल भी लेते हैं हम। सवाल भैया हमारे पास भाई खुद बेस मॉडल है, तो इससे भी हम काम चला रहे हैं अपनी, कोई दिक्कत नहीं है, बढ़िया गाड़ी चलती है। तो हालांकि अपनी गाड़ी को सुबह या क्यों ना आकाश भाई सुबह 2 मिनट के लिए स्टार्ट करके छोड़ना चाहिए, ये नहीं है भाई जिसमें आरपीएम मतलब हो भी ना उसको भी छोड़ना चाहिए। गाड़ी पूरा तेल घूमेगा गाड़ी में, हाँ। ठीक है, तब उसके बाद गाड़ी चलानी चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल। कोई बहुत से लोग क्या हो सुबह लेके न्यू भाग के चलते हैं, तो भाई उससे ना इंजन पे भी लोड आता है और आपकी भाई वो जो पता तेल जो प्रॉपर गाड़ी में घूम नहीं पाता, हाँ, तो इंजन की लाइफ भी कम हुआ है भाई, इंजन की लाइफ भी कम हुआ है उससे। तो इसलिए 2 मिनट पहले आदमी स्टार्ट करके छोड़ दो, बाकी काम कर लो अपना 2 मिनट, कोई दिक्कत थोड़ी है। तो बस यही था भाई आज की वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो इन्फॉर्मेशन ऐसी और वीडियो के लिए अपने भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में। आज इसमें म्यूजिक सिस्टम अपग्रेड करा हुआ है, ये डिस्प्ले इसकी बंद सी पड़ी है तो इसे भी करवा के लाएंगे आज। तो नेक्स्ट वीडियो उसकी ही आने वाली है, अभी जा रहे। तो आज की वीडियो में इतना ही था भाई। तो चलो फिर मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।